खांसी जुकाम में राहत देने वाले कुछ घरेलू नुस्खे हैं जिनका उपयोग कर आप अपने को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। नंबर 1, अदरक शहद का सेवन करना। नंबर 2 है हल्दी वाला दूध पीना है। नंबर 3 है भाप लेना है। नंबर 4 है तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा पीना है। नंबर 5 और सबसे लास्ट है जो कि आपको पूरे दिन भर गर्म पानी पीना है और पूरे दिन आपको आराम करना है, जिससे आपको खांसी और जुकाम में पूरी तरह से राहत मिल जाएगी। ये है हमारे सबसे महत्वपूर्ण घरेलू नुस्खे।